एक विशाल और घने जंगल के बीचों बीच गोलू नाम का एक नटखट बंदर रहता था। गोलू बिजली सी फुर्ती से डालों पर उछलता था। आज वह कुछ ज्यादा ही शरारती मूड में था। अचानक उसकी नजर एक तोते के घोंसले पर पड़ी जहां ताजे फल रखे थे। बिना सोचे समझे गोलू ने एक झटके में फल छीने और खिलखिलाकर भाग निकला। वह अपनी जीत का जश्न मना ही रहा था कि झाड़ियों के पीछे उसे कुछ चमकता हुआ दिखाई दिया। कौतूहलवश गोलू झाड़ियों के पास पहुंचा। वहां सुनहरी रोशनी बिखेरती हुई एक सुंदर टोपी पड़ी थी। गोलू ने उसे उठाया और गर्व से अपने सिर पर सजा लिया। तभी अचानक हवा में एक भारी और गूंजती हुई आवाज सुनाई दी। आवाज ने कहा, जो भी तुम सोचोगे वह सच हो जाएगा। गोलू की आंखें आश्चर्य से फटी रह गईं। उसने अपनी शक्ति को आजमाने के लिए तुरंत सोचा कि केलों का ढेर लग जाए। देखते ही देखते आसमान से पके हुए पीले केलों की बारिश होने लगी। गोलू ने जी भरकर केले खाए और उसे अपनी ताकत का एहसास हुआ। अब गोलू का अहंकार और शरारत सातवें आसमान पर थी। उसने पास से गुजरते हुए जंगल के राजा शेर को देखा। गोलू ने मन में सोचा कि शक्तिशाली शेर दहाड़ने के बजाय म्याऊं बोले। जैसे ही शेर ने दहाड़ने के लिए मुंह खोला, उसके गले से आवाज निकली, म्याऊं। यह सुनकर जंगल के सभी जानवर अपनी हंसी नहीं रोक पाए। बेचारा शेर शर्मिंदगी से लाल हो गया और अपनी पूंछ दबाकर छिप गया। गोलू अपनी इस हरकत पर बहुत खुश था। उसने अपनी शक्तियों का और अधिक उपयोग करने का निर्णय लिया। उसने सोचा कि क्यों न पूरे जंगल को पानी से भर दिया जाए। पलक झपकते ही आसमान काला हो गया और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। देखते ही देखते जमीन पानी में डूब गई और पेड़ जड़ों तक भीग गए। हाथी, हिरण और खरगोश अपनी जान बचाने के लिए ऊंची पहाड़ियों की ओर भागने लगे। गोलू खुद एक डूबती हुई टहनी पर फंस गया। चारों तरफ हाहाकार मचा था और गोलू को अपनी बड़ी भूल का एहसास होने लगा था। उसकी जिद ने सबको खतरे में डाला। गोलू ने कांपते हाथों से टोपी उतारी और चिल्लाया, सब पहले जैसा हो जाए। तुरंत पानी उतर गया और सूरज की आखिरी किरणें चमकने लगीं। गोलू ने उस जादुई टोपी को एक गहरे गड्ढे में फेंक दिया। उसने कसम खाई कि वह अब कभी किसी को परेशान नहीं करेगा। जंगल में फिर से शांति छा गई और गोलू सुकून से अपनी डाल पर सो गया।